अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त खैरियत से होंगे। आज अल्हम्दुलिल्लाह अपने भाइयों को एक वीएपी माशाल्लाह से 6 जो है ना राजनपुरी बकरों की लाट लेकर आए, जो माशाल्लाह 2025 की कुर्बानी के लिए, और सारे डबल हड्डी में बकरे माशाल्लाह से वीएपी क्वालिटी में। इसमें सिंगों वाले भी हैं और बगैर सिंगों वाले भी हैं माशाल्लाह से। फुल साइज़ में सारे बकरे, इनकी उम्र जो है ना 10 से 11 महीने मेरा भी इनकी उम्र है, और माशाल्लाह से क्वालिटी वाले बकरे आ रहे हैं इंशाल्लाह। मेरा नंबर भी नोट कर लें 0335 76 15 883। दूसरा नंबर नोट कर लें 0332 1400 पूरा 186। कार्गो की सर्विस पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। जो भी भाई जहाँ से भी ऑर्डर करेंगे इंशाल्लाह वहीं कार्गो करेंगे। पहले माशाल्लाह चीज़ें चेक कर लें। ये माशाल्लाह से चीज़ें देख लें, लाजवाब कमाल की चीज़ें आ रही है। मेरा भाई 6 जो है ना बकरे हैं वीएपी डबल हड्डी में सारे माशाल्लाह से। और वज़न वेट जो करते हैं ना मेरा भाई 2 से 3 मन आराम से ये वज़न वेट करते हैं माशाल्लाह से। कुर्बानी के ऊपर रखें, आप पालें, शौक़ करें माशाल्लाह से। चीज़ें देख लें और कुर्बानी के ऊपर लाखों रुपए कमाए मेरा भाई। और चीज़ें चेक कर लें, लाजवाब चीज़ें आ रही है। ये चेक कर लें मेरा भाई, चीज़ें देख लें, लाजवाब चीज़ें आ रही हैं। इंशाल्लाह जल्द से जल्द रब्ता करें, ये चीज़ें इंशाल्लाह ताला आपको मिल जाएंगी। अगर आप हमारे फार्म का विज़िट करना चाहते हैं तो इंशाल्लाह ताला हर नस्ल के जानवर आपको मिलेंगे। मेरा भाई राजनपुरी बकरे चाहिए, अगर पट्ठे चाहिए, इस तरह के छोटे बच्चे चाहिए आपको, मुंदरे छतरे चाहिए, इंशाल्लाह ताला हर नस्ल के जानवर आपको बिल्कुल मुनासिब कीमत में मिलेंगे। टैडी बकरियां चाहिए माशाल्लाह से, ये आप देख लें, क्वालिटी वाले जानवर आपको दिखा रहे हैं मेरा भाई, एक नंबर चीज़ है। और ये देख लें माशाल्लाह मेरा भाई, धोखे फ्रॉड से अगर आप बचना चाहते हैं तो आप जो है ना वीडियो कॉल लाजमी किया करें। वीडियो कॉल पे जानवर चेक किया करें, और माशाल्लाह से अपने शहर में गारंटी लाजमी लिया करें, क्योंकि आजकल काफ़ी सारा धोखा फ्रॉड हो रहा है मेरा भाई। और माशाल्लाह बकरों का हुस्न चेक कर लें, इंशाल्लाह कीमत भी आपको बताएंगे कॉल के ऊपर, क्योंकि सब लोग ना कारोबार करते हैं, वो बोलते हैं कि भाईजान कीमत ना बोला करें, क्योंकि आगे वो सेल करते हैं ना, इसी वजह से मेरा भाई। ये आप देख सकते हैं, बाकी खूबसूरती देख लें, बकरों का हुस्न चेक कर लें आपके सामने माशाल्लाह। सारे वीआईपी गुलाबी राजनपुरी बकरे मेरा भाई। फिर अभी हमारी जो कीमत होती है ना, सबसे पूरे पाकिस्तान में जो भी गोट फार्म वाले हैं ना मेरा भाई, कीमत जो है ना हमारा इंशाल्लाह ताला गारंटी होगी कीमत में इंशाल्लाह ताला। दूसरे फार्मों से जो है ना 5 से 10 हज़ार रेट आपको कम मिलेगा माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं, जानवर चेक कर लें। इंशाल्लाह ताला अगली वीडियो में मिलेंगे। इस वीडियो में इजाज़त चाहते हैं, जल्द से जल्द रब्ता करें, इंशाल्लाह ये चीज़ें आपको मिलेंगी। एक चाहिए, दो चाहिए, अगर पूरी लाट एक साथ चाहिए तो इंशाल्लाह रेट बिल्कुल मुनासिब देंगे।